गर्मी इतनी बढ़ गई है, सांस लेना भी मुश्किल हो रहा है। न पानी न दाना। इंसान अपनी प्यास तो बुझा लेता है, पर हम रुको, वो क्या है? ये तो जैसे जिंदगी वापस मिल गई है। हाँ, शुक्र है किसी ने हमारे लिए भी सोचा। हाँ, मैंने तो उम्मीद ही छोड़ दी थी। कहीं ये वही बर्ड्स नर्चरिंग इनिशिएटिव तो नहीं जो हर घर की छत पर दिख रहा है। सही पहचाना, ये संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह इंसा जी की एक प्यारी सी पहल है